एक कैसेट एसी का आउटडोर है 4 टन का, और इतना ज़बरदस्त चोक है भाई लोग। आप देख सकते हैं 4 एम्पियर ले रहा है कंप्रेसर चल रहा है, लेकिन डिस्चार्ज भी वैक्यूम बता रहा है और सक्शन भी वैक्यूम बता रहा है। समझ रहे हैं, ये दोनों वैक्यूम बता रहा है। तो अगर आप लोग को लग रहा है कि क्यों वैक्यूम बता रहा है, तो आप लोग ज़रूर कमेंट करें कि ये क्या हो सकता है, कहाँ चोक हो सकता है। ईवी चोक है, क्या है, कैपिलरी नहीं लगा रहा है, इसमें ईवी लगा हुआ है। तो हम ईवी भी ठोके हैं, फिर भी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ। आप कमेंट करके ज़रूर बताइए क्या प्रॉब्लम हो सकती है। ठीक है।